अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। इधर का सूरत हाल ये है ना, ये सऊदीया में या ये सनस्टोन आ रहा है। सनस्टोन उसको कहते हैं ना, जो मिट्टी और रमल उड़ता है ना, उड़ता हुआ आता है, सारी चीज़ उसमें जो है ना छुप जाती है। तो वो जो है ना इस तरफ बढ़ रहा है सनस्टोन, देखो उस तरफ से बढ़ रहा है। ये सारा इलाका देखो अंधेरे में डूब गया है, अभी इस तरफ बढ़ रहा है सनस्टोन। ये सनस्टोन आ रहा है इस तरफ। देखते हैं कहाँ तक आएगा सनस्टोन। باران د غسی وریگا دا د باران شپه ګلنن منکر تیر کا او چرایا دی کی داشنا د خوا وختونه دا د